भारत त्योहारों का देश है। यहाँ प्रत्येक धर्म के अपने अपने त्योहार हैं, जिन्हें संपूर्ण राष्ट्र मिलजुल कर खुशियों से मनाता है। दीपावली इन्हीं त्योहारों में से एक प्रमुख त्योहार है। एक ही दिन बाद पूरे भारत में पटाखों के साथ दिवाली मनाई जाएगी। पटाखे आसपास के क्षेत्रों में बहुत सारे आवाजें पैदा करेंगे। क्या आपने कभी सोचा है कि आपके पेट व पालतू जानवर और आवारा जानवर पटाखे की आवाज पर कैसे प्रतिक्रिया करते हैं? दिवाली के भारी आतिशबाजी के दौरान अपने पेट और अन्य जानवरों को सुरक्षित रखने का तरीका जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। नमस्कार, मैं आप सभी का इस वीडियो में स्वागत करती हूँ। दिवाली आपके परिवार और दोस्तों के साथ मनाने का एक बहुत ही सही अवसर हो सकता है, लेकिन ध्वनि प्रदूषण के कारण यह आपके 4 पैरों वाले दोस्तों के लिए बहुत ही बुरा सपना है, क्योंकि पटाखों से उत्पन्न शोर शराबों के कारण वे न केवल ध्वनि प्रदूषण से प्रभावित होते हैं, बल्कि कभी-कभी दिल के दौरे पड़ने से मौत भी होती है। वायु प्रदूषण का भी खतरा लगा रहता है, इसीलिए उन्हें शांत और तनाव मुक्त रखना बहुत ही महत्वपूर्ण है। दूसरा, शोर को कम करने के लिए सभी दरवाजे और खिड़कियां बंद रखें। पर्याप्त भोजन और पानी के साथ ये सुनिश्चित करें कि कोई व्यक्ति उसे सहलाने के लिए उसके साथ हो। उसे ज़्यादा मिठाइयाँ खाने को न दें। इससे जानवरों के पाचन तंत्र या डाइजेस्टिव सिस्टम में समस्या होने की संभावना है। पटाखों को एक बंद बक्से में सुरक्षित रूप से कहीं ठंडे और सूखे जगह पर और जानवरों के पहुंच से बाहर स्टोर करें। सीढ़ियों के नीचे या रोड पर खुले किए गए आतिशबाजी के पात्रों को न रखें। कम धुएं और शोर वाले और पर्यावरण जानवरों के लिए अनुकूल रोशनी, दीपक और दियों से सजाएं। पेट शेल्टर के पास पटाखे फोड़ने से बचना चाहिए, क्योंकि शोर से घबराहट और भय हो सकता है। सेलिब्रेशन शुरू होने से पहले ही दिन के समय पेट को वॉक पे ले जाएं। जहां पटाखे जलाए जा रहे हैं वहां कभी भी न जाएं। यह सुनिश्चित करें कि पेट्स आइडेंटिफिकेशन टैग के साथ ही कॉलर पहने हुए हैं। टैग पर ओनर की कांटेक्ट होनी चाहिए। घायल जानवरों की मदद के लिए तैयारी में एक प्राइमरी फर्स्ट एड किट बनाएं। इमरजेंसी के लिए पानी से भरी बाल्टी रखें। यदि आपके पेट को एक्यूट एंजाइटी, डिप्रेशन या फिर शोर से परेशानी है, फिर एक वेटरनरी डॉक्टर से परामर्श करें और उनके परामर्श से ही एंटी एंजाइटी मेडिसिन दें। इमरजेंसी के मामले में दिवाली के दौरान उनकी उपलब्धता की जांच करें। इस मामले में कभी भी एक पैरा वेटरनरियन से परामर्श न लें। सड़कों पर जानवरों से भी संवेदनशील होना चाहिए और हवा साफ रखने के लिए हर कोशिश संभव करना चाहिए। दिवाली ये त्योहार है प्रकाश का, इसे प्रदूषण का ना बनाएं। इस पावन अवसर को खुशियों से भरे, जानवरों के लिए जानलेवा न करें। विशिंग यू ऑल अ वेरी हैप्पी एंड ग्रीन दिवाली। इसके साथ वीडियो के एंड में हम पहुंच जाते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो
तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। स्टे ब्लेस्ड, स्टे यूनिक। थैंक यू। पटाखें